हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल GHF टेक में। दोस्तों मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अपने नाम की रिंगटोन कैसे बनाते हैं। जी हाँ दोस्तों, हमारे बहुत से दोस्तों को पता नहीं होता है, वो बोलते हैं यार अपने नाम की रिंगटोन कैसे बनाते हैं। तो दोस्तों उसके लिए आपको किसी एप्लीकेशन या ऐप की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं छोटे से इंट्रो के बाद। तो सिंपली दोस्तों रिंगटोन क्रिएट करने के लिए आपको अपना गूगल ऑप्शन ओपन करना है। गूगल ऑप्शन ओपन करने के बाद आपको सर्च करना है fdmr.in। तो दोस्तों अब इसके आगे आपको वो नाम डालना है जिस नाम की आप बनाना चाहते हो। तो सिंपली मैं इस जगह अपना नाम डाल देता हूँ, अजीम मलिक। और दोस्तों सर्च कर देते हैं। सर्च करने के बाद आपको यहाँ चार पांच रिंगटोन मिल जाएंगी। आपको जो पसंद आए आप वो कर लेना। सिंपली मैं अभी ऊपर वाली कर लेता हूँ। और दोस्तों उस पर क्लिक करने के बाद आप इस तरह का इंटरफेस आएगा, आपको ऊपर करना है और ये डाउनलोड का ऑप्शन है, आपको इस पर क्लिक करना है। डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको ये 3 डॉट दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। तो दोस्तों ये डाउनलोड होने के बाद आपकी फाइल में आ जाएगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो मिलते हैं वीडियो के अगले फ्यूचर में, जब तक के लिए थैंक यू।